वहीं प्रदेश अध्यक्ष का भी बयान आया। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने बयान दिया। बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी पर बोले कि फैसले का स्वागत करते हैं। किसी का घर नहीं गिराया जा सकता है। घर में रहने वाले अन्य परिजन दोषी नहीं। माननीय सर्वोच्च न्यायालय को धन्यवाद ज्ञापित करते हैं। निश्चित तौर से देश का प्रत्येक नागरिक जो अमन चैन चाहता है, जो भाईचारा चाहता है, जो समाज के अंदर सबको साथ लेकर चलना चाहता है, वो इसको स्वागत करेगा। निश्चित तौर से माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो कहा कि दोषी होने के बाद भी घर नहीं गिराया जा सकता, क्योंकि पूरा घर दोषी नहीं है। उस घर में केवल वही एक व्यक्ति नहीं रह रहा है, उसकी माँ है, उसके पिताजी हैं, बहन है, पत्नी है, बेटी है, बच्चे हैं, तो पूरा परिवार दोषी नहीं हुआ।